एक गांव में एक अकेला किसान घर बना रहा था। तभी एक बंदर आया और बोला, मैं भी मदद करूं। किसान हंस कर बोला, ठीक है, लेकिन देख के काम करना। बंदर ने जोश में ईंट उठाई और गलती से नीचे गिरा दी। किसान गुस्से में नहीं आया, उसने प्यार से कहा, गलतियां सबसे होती हैं, सीखने वाले सीख जाते हैं। बंदर ने शर्मिंदा होकर दोबारा मेहनत से काम किया। कुछ दिनों में एक सुंदर घर तैयार हो गया और एक अनोखी दोस्ती भी। मंकी फार्मर।